सुबह मैंने बताया कि मैं कफ प्रधान हूँ, तो क्या करें कि गला ठीक रहे। भागवत जी का आप होता छोटी रहे। इलायची और लौंग को भून के पाउडर बना लो। छोटी इलायची और लौंग को भून लो हाँ और उसका पाउडर बना लो। ठीक है। रोज सुबह शाम वो पाउडर चाट लिया करो। ठीक है। अगले जब तक ये लता मंगेशकर करती थी, आशा भोसले करती थी, क्या? सब बड़े बड़े गायक करते हैं। क्या इस क्या? जन्म में कभी आपका गला खराब नहीं होगा। क्या क्या? लौंग और छोटी इलायची दोनों को भून लो तवे पे। हाँ। और उसका पाउडर बना लो और उसको चाट लो सुबह शाम, बस 2 ऐसी टाइम। शहद लगा के ऐसी चाट लो, नहीं तो अगर नहीं तो शहद के साथ चाट लो। नहीं, ये तो आप ठीक कह रहे हैं, मैं इसको ट्राई करूँ।